मैं तुम दोनों को एक एक जादुई हार्ट देती हूँ। ये तुम लो और ये तुम लो। हटो, मैं इसका क्या करूँगी? मुझे खजाने दो। ठीक है, देती हूँ। ये तुम लो और ये तुम ले लो। अब मैं इससे ड्रेस चेंज करती हूँ। अरे ये क्या? मैं इससे पौधा लगा के इसमें पानी डालती हूँ। अरे ये क्यों? इस पे तो फल आ गया। अब इसे तोड़ के इसका खजाना लाती हूँ। ये को दादा माँ, जल्दी से आ जाओ मेरे तरफ। थैंक यू मेरा बेटा। अरे इस पे तो इतने सारे खजाना है, जल्दी से ले लेती हूँ। अरे ये क्या कहा? फंस गई मैं, कोई मेरी हेल्प करो।